सबवे खाना किस किस को पसंद है मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, क्योंकि इसमें ढेर सारी वेजीज होती हैं और बहुत ही टेस्टी भी लगता है इतनी सारी सॉसेस के साथ। तो मैंने घर पे ट्राई किया सबवे। मैंने ली थी गार्लिक ब्रेड, आप चाहें तो अपनी पसंद की ब्रेड ले सकते हो जो भी आपको पसंद है। इसको मैंने 6 इंचेस में काट लिया था। सबसे पहले मैंने इसके ऊपर लगाई लेटस, फिर ऐड किया इसके ऊपर कुकुम्बर थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट के लिए, फिर ऐड किया टमाटो। जैसे ही सबवे बनाता है मैंने वैसे बिल्कुल सेम ही बनाने की कोशिश की है। अब इसके बाद ऐड किया मैंने प्याज, फिर ऐड की ग्रीन कैप्सिकम। अब इसके बाद मैंने ऐड किया इसके ऊपर 2 कबाब, जो गार्लिक कबाब भी थे, बहुत टेस्टी थे। अब इसको आप अपने तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हो, जो भी आपको सॉसेस पसंद है वो डाल सकते हो। मैंने इसके ऊपर डाल लिया साउथ वेस्ट मेयो, तंदूरी मेयो, सिंपल मेयो और मिंट मेयो। आप चाहें तो और भी डाल सकते हो जो भी आपको पसंद है और जो भी आपके घर पे अवेलेबल है। और ऐड की लास्ट में मैंने चिली सॉस। बहुत ही ईजी है घर पे बनाना, घर पे भी ट्राई करो, इतना महंगा बाहर से ही क्यों खाना। अगर आपको पसंद है तो सब्सक्राइब।